वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब ये जितनी भी मयूरी होती है ना, खांसी कर कर के ना हमारा जीना दोभर हो गया हुआ है। हर घर में 4-5 लोग तो है ना हर टाइम खांस रहे होते हैं। उनके लिए आज का शो है और ख़ास तौर पर जितने भी हम हर्बल तरीके इख्तियार कर रहे होते हैं घर में रहते हुए, अपनी सेहत को किस तरह हमने अच्छा रखना है, इस खांसी से कैसे जान छुड़ानी है, हमने दूसरे जो रेमेडीज़ हैं हमने वो किस तरह करनी है, उस पर बात करनी है। आपा को तो आपने देख ही लिया है, आपा छुपी तो होती नहीं है, इधर ही खड़ी होती हैं। तो आपा ने आज हमें ज्वाइन किया है। काफ़ी अर्से बाद आपने कहा होगा कि आपा आज आई हैं और मेंशन कर लो। हाँ, इनको पकड़ लेते हैं हम। ये मिलती नहीं है हमें, लेकिन एट लास्ट हमने इनको बुला ही लिया आज। पकड़ लिया, ये पकड़ लिया हमने इनको। ये देखे मैंने पकड़ लिया इनको, क्या आपने जाना नहीं है। खैर अभी सबसे पहले तो हम आपको खांसी के हवाले से बताएंगे। सिरप बनाना सिखा रही है? सिरप आज सिरप बनाना सिखा रही। देखिए खांसी है आपको, चाहे आप छोटे हैं बड़े हैं, कफ सिरप लेके ना लोग तंग आ जाते, कहते कि जलन हो गई है, मैदा खराब हो गया। लेकिन आज हम जो एक कफ सिरप बनाने लगे हैं ना, वो इस टाइप का कफ सिरप है कि आप उसको दिन में ना 2-3 4 घंटे के वक्फे से 3 घंटे के वक्फे से आप ले सकते हैं। आपको कोई इरिटेशन नहीं होगी, उससे कोई जलन नहीं होगी, आपका स्टमक भी ठीक रहेगा। और सबसे बड़ी बात है कि आपके जो लंग्स है ना, लंग्स आपका 0 मीटर हो जाएगा। आप देखेंगे, हाँ जी, क्योंकि इरिटेशन वहां से होती है ना, स्वेलिंग होती है, बलगम होता है, रेशा होता है, या अंदर केरा पड़ रहा होता है। तो ये है कि मैं अगर आपको बताऊं इतना से ये ले, इतना से ले, नहीं, मैंने एक सोल्यूशन निकाला है कि आपको मैं सिरप क्यों ना बनाना सिखा दूं, जिसको आप बना के आप महफूज रख सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही। सबसे पहले देखिए मैंने इसके अंदर डाला है ये गुड़ के साथ मैं डालूंगी पानी थोड़ा सा डाला है, उसके अंदर डाला है हमने गुड़। और गुड़ आपने वो जो पुराने वाला होता है वो वाला लिया? देसी वाला गुड़। देसी वाला गुड़, ठीक है। मैं क्योंकि बहुत ज्यादा जल्दी में, तो इसलिए मैंने इसके अंदर अब डालनी है सूंड पाउडर। देखिए अगर हम डालेंगे ना इसके अंदर गीली वो जो कहते हैं अदरक तो उसकी लाइफ थोड़ी सी कम हो जाएगी। हमने इसको चलाना, आप इसको तकरीबन 1 महीने का बना के एक टाइम पे रख सकते हैं। सही हो गया। आप देखना खुशबू कितनी अच्छी आएगी इसके अंदर। अब आपने डाल देनी है इसके अंदर 1 चम्मच भर के सूंड पाउडर, छोटी चम्मच, ठीक है। अभी देखना इसकी खुशबू, इसका अरोमा आप फील करेंगी कि इतनी अच्छी इसकी खुशबू आना शुरू हो जाएगी। अगली चीज हमने डालनी है इसके अंदर आंबा हल्दी। मैं हर बार बताती हूँ, हर आपके तकरीबन हर सेगमेंट में मैं बताती हूँ कि आंबा हल्दी का इस्तेमाल अक्टूबर से स्टार्ट कर दें। जब आप अक्टूबर से आंबा हल्दी का इस्तेमाल स्टार्ट कर देंगे ना, तो उससे होगा ये कि इंशाल्लाह ये वाले जो प्रॉब्लम्स है ना, जिनके लिए आज मैं सिरप भी बना रही हूँ, ये आपको होंगे ही नहीं। ठीक है। आपने डाल देनी है आंबा हल्दी, ठीक है। आंबा हल्दी कितनी डाली मैंने? हाफ टी स्पून, ठीक हो गया। हाफ टी स्पून आंबा हल्दी डालने के बाद अगली जो चीज इसके अंदर जाएगी वो जाएगी अजवाइन, ठीक है ना। अजवाइन देसी वाली तकरीबन हाफ टी स्पून, ठीक है, ये डाल दिए। चलें अब इसमें हम थोड़ा देखिए, थोड़ा सा थिक होने लगा है, थोड़ा सा थिक, ये थिक हो जाएगा ना बिल्कुल। हल्का सा पानी डालने इसके अंदर और एक बड़ा रनी सा, जिस तरह नॉर्मल एक सिरप होता है, हाँ नॉर्मल से एक जो सिरप होता है वो सिरप बन जाएगा। मुझे चम्मच भी देना इधर से, ठीक है। सिरप बन जाएगा आपका। सिरप आपने करना क्या है ये देखिए, अभी आपको डाल के दिखाएंगे और अभी मैं आपको चेक करवाऊंगी कि सिरप आपने किस तरीके से बनाना है, ठीक है। सही है। और खास तौर पर वो होता है ना जो घर वाला, जो हम बाहर से सिरप लेके आते हैं, बाहर से सिरप लेके आ रहे होते हैं, तो आपको ना मैं तो कहती हूँ वो नशई बना देता है आपको नींद इतनी आती है वो पी लो तो उसके बाद आप घूम रहे होते हो, आप नशा ऐसे जैसे आपने नशा किया हो। बस बच्चों को इसीलिए तो कहते हैं ना कफ सिरप पिला दो ताकि थोड़ी देर जान छूटी रहे, ताकि जान छूटी रहे। ये लफ्ज बोला जाता है स्पेशल। एग्जैक्टली। ये देखिए ये एक सिरप जो बन गया, इसके अंदर देखिए मैंने सूंड डाली है, ये आपकी इन्फ्लेमेशन को खत्म करेगी। आपके अंदर जितनी भी क्या कहते हैं ठंड लगने की वजह से नज़ला, जुकाम, खांसी, असल तो इन्फ्लेमेशन को खत्म करती है। ये आपके गट सिस्टम को क्लीन करती है। फिर गुड़ का मैं बार बार बताती हूँ कि गले को साफ करने के लिए मजदूर हजरात भी भट्टे पे भी जो होते हैं वो भी गुड़ खाते हैं, ठीक है। अजवाइन जो है आपके हाजमे के लिए अच्छी है। वैसे भी सर्दियों में अगर आप अजवाइन का कहवा पीना शुरू कर दें तो आपको ये कि सर्दी से आप वैसे ही बचे रहेंगे, सिंपल अजवाइन का। हाँ जी, अफारा अगर एक चीज इस्तेमाल कोई करनी है ना कहवे में, तो अजवाइन का जरूर इस्तेमाल करें। अजवाइन का इस्तेमाल ये है कि आपको एक तो अफारा नहीं होने देता, आपको बाईबादी नहीं होने देता। अगली चीज जो इसके अंदर मैं अब लास्ट पे जो डालूंगी, लास्ट पे चाहे तो आप सब्ज इलायची डाल सकते हैं, चाहे तो आप सौंफ के 2 दाने डाल दिए, ठीक हो गया। हाँ ये निकाल दें, अब इसको निकाल के हम दिखाते हैं। मतलब ये हमारा सिरप रेडी हो चुका है। हाँ ओके, डाल दें। डालते हुए इसको फोकस करना किस तरीके का है ये देखिए, ये बेहतरीन किस्म का आपका, ये देखिए ऐसा ही होता है ना सिरप। जो आप सिरप इस्तेमाल करते हैं वो बिल्कुल ऐसा ही होता है। ये देखिए ये इस तरीके का आपका सिरप बनके ये रेडी हो गया है। सिरप का अब आप लोगों ने करना ये है कि इस तरीके से मिक्स करें। जब भी
जब भी आपको जरूरत हो टीस्पून रख लें, 1 टीस्पून आप लोगों ने ले लेनी है। अच्छा ये वो वाला सिरप बना है क्या कहते हैं आपको मुनीबा, कि दिन में आप इसको 2, 3, 4 बार, हाँ खास तौर पे जिनको बहुत ज्यादा खांसी है, ठीक है, जो बेचारे इतने तंग हैं कि वो रात भर नहीं सो सकते, तो इसका तरीका ये जिस तरीके का, अब ये गर्म है तो आपने 1 टीस्पून रात को सोते हुए लास्ट डोज ले लेनी, गरम गरम ले लेनी, गरम गरम ले लेनी जितना आप बर्दाश्त कर सके, ठीक है। हाँ मतलब थोड़ा ठंडा होना फिर मैं भी थोड़ा सा पी लूंगी, मेरी भी हाँ खांसी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ इसमें अगर आप इजाफी कोई चीज डालना चाहें, ठीक है ना, जो आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छी है, वो काली मिर्च है। काली मिर्च क्योंकि बच्चे थोड़े से इरिटेट होंगे इसलिए नहीं, ये बड़े अगर ले ना 12 साल से बड़े तो आप थोड़ी सी, हाँ आप थोड़ी सी ना काली मिर्च, ठीक है, ये काली मिर्च डाल लें इसके अंदर इस तरीके से। हाँ आप इसको ना थोड़ा सा सिप करके देखें, सिप करके देखें, चम्मच क्योंकि गर्म होगी ना आपके मुंह को लगेगी एकदम से। आप जिस तरह कहवे को सिप करती है ना, इस तरीके से इसको हल्का सा ना सिप करके इसका टेस्ट देखिए, खुशबू कितनी अच्छी आ रही। आप हल्का सा सिप करके ना इसका लाइट सा माइनर सा, तो आप इसका टेस्ट जो है वो बता सकती है कि इसका टेस्ट किस कदर अच्छा हुआ है। हल्का सा देखें, एकदम से आपका गला जो है ना, आपका गला साफ होगा, एकदम से आपका गले के अंदर जितनी भी स्वेलिंग है, चाहे टॉन्सिल्स हैं, इवन के टॉन्सिल्स की भी मैं बता रही हूँ, ठीक है। टॉन्सिल्स का एक स्पेशल भी टोटका मेरे जहन में आया, वो भी मैं बताती हूँ, बट ये है कि टॉन्सिल्स को भी ये एकदम से आपके गले को क्लीन कर देगा, ये इस कदर अच्छा। और देखें रनी फॉर्म में इसमें वो ऐसा नहीं लग रहा है कि भाई हम कड़वा पी रहे हैं या कोई ऐसी चीज है, मीठा है, मीठा मजे का ऐसा लग रहा है वो जैसे हम वो चाशनी नहीं बनती है, चाशनी एक्चुअली चाशनी, बिल्कुल चाशनी की तरह। तो ये सिर्फ आप सब अपने घर में बना के रखें, ठीक है, बच्चे बड़े सब। इसको आप बड़ा जार भी, देखिए मैंने आपको डेमो के लिए छोटा सा बना के दिया है, वो देखो एंजॉय भी करी, मुंह में सौंफ का दाना आ गया, वो भी खा गई है। तो आप इसको ना बड़ा जार बना के रख लें, ठीक है। इसमें मैंने किया क्या, 100 ग्राम मैंने लिया है गुड़। देखिए ये एक अंदाजा होता है, अगर मैं बताऊं आप आपने 50 ml पानी लेना है, आप देखिए बस इतना सा थिक हो जाए, जिस तरीके का ये थिक है, तो आप ये बना के बड़ा जार रखें, रात को हल्का सा गर्म करके दें, दिन में जिस वक्त इरिटेशन हो रही है तो आप इसको थोड़ा सा मुंह में ले लें, आप देखेंगे कि आपका लंग्स, जिस तरह मैंने बोला है ना कि आपकी सांस की नाली जो है इंशाल्लाह ऐसी हो जाएगी जैसे एक क्लीन साफ सुथरी 100% आपकी जो भाग जाएगी, खांसी भाग जाएगी। इसको कितने दिनों तक हम बना के रख सकते हैं? 1 महीने का बना ले, खराब तो नहीं होगा ये, खराब नहीं, ये खराब नहीं होगा, ये चीज ऐसी है खराब नहीं होगी, क्योंकि इसके अंदर जो हमने डाल दिया ना, कोई चीज ऐसी गीली नहीं डाली। मैं चाहती तो अदरक को क्रश करके डालती तो फिर वो वाला फिर थोड़ा पानी आ जाना, पानी आ जाना था अदरक का। हमने ड्राई फॉर्म में हर चीज डाली है, तो आप इसको 1 महीने के लिए बना के रख सकते हैं। 1 महीने के लिए, हाँ। एक और मेरे पास क्वेश्चन आया था, वो मैं बता दूं क्योंकि अब जिक्र आ गया था बीच में टॉन्सिल्स का। टॉन्सिल्स के बारे में देखिए मेरे पास 2, 3, 4 बार लोगों के आए, क्योंकि बहुत सारी ऑडियंस इधर देखती है, तो इसलिए मैं बता रही, सर्दियों में बच्चों को, खास तौर पे बच्चों को बहुत मसला होता है, बड़ों को भी होता है। तो आप लोगों ने करना, ये शहतूत जो होता है ना, हाँ जी, शहतूत का पत्ता लें, ठीक है, 2 पत्ते ले लें शहतूत के, बड़े साइज के। तो उनकी जो बैक साइड है जहां से वेन्स होती हैं, अच्छा, ठीक है, वहां से आपने करना ये है, शहतूत के पत्ते के ऊपर कैस्टर ऑयल या सरसों का तेल, कोई भी चीज लगा के उसको इस तरह सेक लें। सेक के जब वो हो जाए काबिले बर्दाश्त, तो आप फिर उसको, ये वाली जो जगह है ना, दोनों जगह पे 2 पत्ते इधर लगा के और हल्का सा कपड़ा बांध के सो जाएं। आप देखेंगे बगैर, हाँ सबसे पहली बात ये है कि दिन में कोई 4 से 6 बार गरारे करें, बगैर दवाई लिए आराम आएगा इसमें, ठीक है। आपने कोई चीज नहीं लेनी, कोई भी चीज सिर्फ लगानी है, गरारे करके गला साफ करना है, और शहतूत के 2 पत्ते इधर बांध के आप रात को हल्का सा कवर करके सो जाए। इंशाल्लाह आप देखेंगे पहले दिन 50%, दूसरे दिन 70%, इंशाल्लाह तीसरे दिन 100% आपके टॉन्सिल्स जो है वो बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे, बिल्कुल। ये इसी तरीके से मैं ये छोटी छोटी चीजें, छोटी छोटी टिप्स जो आपको देती हूँ, ये इनका खास जो मकसद होता है वो यही होता है। अच्छा जी, अब हम बनाएंगे एक बालों के लिए, ठीक है, बालों के लिए भी हमें चाहिए, ठीक बालों के लिए ये गुड़ वाला बर्तन देख सकते हैं आप, ठीक है, इसको धोने की कतई जरूरत नहीं है, ठीक है, उसी के अंदर बना लेंगे, उसी के अंदर गुड़ बेशक इसके अंदर है, नो प्रॉब्लम, स्पेशल नहीं डालना, अगर है तो ठीक है डाल लेंगे, तब भी बालों के लिए ना अच्छा होता है, ये बालों के अंदर शाइन लेके आता है, हाँ जी शाइन लेके आता है। तो जितना ये देखे ना, थोड़ा सा हाफ टी स्पून के बराबर गुड़ इसके अंदर है। हमने क्या किया है, तकरीबन 1 गिलास हम डालेंगे इसके अंदर पानी, ठीक है, ठीक हो गया, 1 गिलास हमने पानी डाल दिया। मैं जल्दी जल्दी इसलिए करती हूँ ताकि टाइम ना खत्म हो जाए, सारी बातें ताकि सारी जितनी भी रेमेडीज आप लेके आई हैं वो आप लोगों को बता दें, सारी बातें आपके साथ हो जाएं, ठीक है। अच्छा, ये मैंने तकरीबन, देखिए मेरे पास है ये मेथी दाना जो है तकरीबन 50 ग्राम है, हम इसमें से आधा मेथी दाना डाल देंगे, सही हो गया, आधे से भी थोड़ा सा मैंने कम डाला है, सही है। इसके बाद हमने इसमें अगली चीज जो डालनी है वही तकरीबन 15 ग्राम मेथी दाना चला गया है, 15 ग्राम ही हम इसके अंदर अलसी डालेंगे, ठीक हो गया। अलसी
के साथ अगली जो चीज जाएगी वो जाएगा, ये चूल्हा ऑन कर दें, ठीक है, ठीक है। अगली अलसी, थोड़ा सा गुड़ डाला है मैंने इसके अंदर, ठीक है। ये वो उन बालों का मैं हाल बता रही हूँ जो गर्म पानी से धो धो के आपने तबाही कर ली है, ठीक है। उस चूल्हा ऑन कर दें, ठीक है। वो लाइटर चाहिए मुझे, मैं वो करवा देती हूँ, लाइटर आ जाएगा। अच्छा, इसके अलावा हमने और इसके अलावा ये देखिए ये कड़ी पत्ता, कड़ी पत्ता आपको नजर आ रहा है, ये मैं अपने ग्रीन बेल्ट से आते हुए उतार के लेके आई। ये जो कड़ी पत्ता है ना, कड़ी पत्ता आप देखिए, मैं बालों के लिए ये इतना बड़ा जादू है कि आप लोगों की सोच से बढ़ के, ठीक है। ये चम्मच भी दे दें मुझे, ठीक है। कड़ी पत्ता जो है वो इतना बड़ा जादू है कि आप लोग सोच, अगर डेली के, मैं पहले इसमें डाल दूं, अगली बात करती हूँ मैं इसके समय, डंडी के समय, ठीक है। ये ले तोड़ के डाल दें इसके अंदर, ठीक है। जलाएं इसको, खुशबू देखिए है, खुशबू देख रही हो ना। अच्छा, खुशबू इसकी इतनी अच्छी है कि पूरे देखिए ना हॉल में हमारे फैल गए। खैर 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 होता है, ऐसे ही होता है, ठीक हो गया, ठीक है। थोड़ा सा पानी इसमें और डाल दे, ये ले मैंने तकरीबन, अगर आप गिनेंगे तो इसको 20 से 25 कड़ी पत्ते मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। ये थोड़ा सा पानी भी इसके अंदर डाल लेंगे, ठीक है, थोड़ा सा पानी। अलसी मैंने डाली है 15 ग्राम, 15 ग्राम मैंने लिया है मेथी दाना, और तकरीबन 25 से 30 मैंने लिए हैं कड़ी पत्ते। कड़ी पत्ते लेने के बाद थोड़ी सी गुड़ की डली इसके अंदर जो रह गई थी वही है, बट्टी छोटी सी, ठीक हो गया। अच्छा, कड़ी पत्ता अब ये पकेगा, ये किन बालों के लिए है? जो बाल डाई कर करके, और अब जो मौसम आ गया है उस मौसम में गर्म पानी से बाल धो धो के आप लोग बालों की तबाही कर लेते हैं, ठीक है। बाल जो बिल्कुल आप कहें ना कि जो एक्सटेंशन लगाने पे हम मजबूर हो जाते हैं कि हमें लगानी पड़ेगी, सही है। इस तरीके से मैंने, अभी मैं शादी एक अटेंड करके आई हूँ, मैंने देखा है ना उधर ये झगड़ा, मैंने उधर ये रोला देखा है, तो मैं उनको सबको ये बता के आई हूँ। और अब कितने दिनों में ज्यादा अगर अब मैं कहूँ ना, आज मुझे 5वां दिन आए हुए, और माशाल्लाह कॉल्स पे कॉल्स आ रही है कि उन्होंने 2 एप्लीकेशन में इससे अपने बालों को रिपेयर कर लिया है। इतना आसान तरीन ये टोटका है। अभी इसकी जेल निकलेगी, आप लोगों ने करना ये है, उस जेल को इधर से लेके, रूट से लेके और एंड तक लगाना है। लगा के तकरीबन 1 से 2 घंटे बाद आप धो लें, ठीक है, ठीक है। इसके अंदर एक और चीज प्लस अगर करनी है आप लोगों ने बालों को डाई भी करना है, ठीक है। साथ में आप कहें कि बालों का कलर भी अच्छा रहे, तो आखिरी चीज इसके अंदर क्या जाएगी? वो जाएगी चाय की पत्ती। ओह हाँ, पत्ती, चाय की पत्ती, हाँ। अब देखेंगे ये तकरीबन ये चम्मच है, हाँ, ये चम्मच आ गई है मेरे पास, ठीक है। ये ले 1 चम्मच, ठीक है, ये ले। अब आप इसको पकाएं। चाय की पत्ती इसके अंदर डाल दी है, आप इसका कलर देखिएगा कि कितना इसका खूबसूरत कलर आएगा। और जैसे बरगंडी बाल जिनके हैं ना, जिन्होंने अपने बाल डाई करवाए हुए हैं, तो आपके वो बालों का कलर भी नहीं खराब होगा और आपके बालों का टेक्सचर भी अच्छा होगा। और जो आपकी जो जड़ जो है ये उखड़ जाती है इस तरीके से, बालों के ऊपर की सरफेस जो उखड़ जाती है, स्प्लिट एंड्स जो आ जाते हैं वो क्लियर होंगे। और ये एक आज मेरे हाथ में ये टहनी है कुदरती, इसके भी फायदे मैं बताती हूँ। ये देखिए, ये है इसके अंदर, ये देखिए, अब इसको तोड़ूंगी तो टूटेगी नहीं आसानी से, फ्लेक्सिबिलिटी है, इसका लास्टर इसके अंदर मौजूद है। तो इसी तरीके से आप लोगों के बालों का जो लचक है जो खत्म हो गई है क्योंकि केमिकल लगा लगा के। तो करना क्या है, ये जब लगाएंगे तो वो अभी बाल क्या कड़क से टूट रहे, सूखी डंडी की तरह। तो अब ये जिस तरह इसके अंदर लचक है ना, ये लचक आ जाएगी आपके बालों के अंदर, सही है। ये पक रहा है, मैं कड़ी पत्ते के आपको थोड़े से फायदे बता दूं। एक कॉलर भी यहाँ पर, उनसे बात कर लेते हैं। फिदा हुसैन है, उन्होंने कॉल किया। अस्सलाम वालेकुम। चलो ड्रॉप हो गई है, आप दोबारा से कॉल कर लें। अच्छा, ये कड़ी पत्ता अगर आप डेली, कितना समय बताऊं आपको, ये वाला अगर एक हिस्सा इतना सा आगे से, ये बस इतना सा तोड़ के, ये बड़े पत्ते हैं तो 5 से 6 पत्ते, अगर आप डेली खाना शुरू कर देते हैं तो ये कैल्शियम है इसके अंदर, ठीक है, क्योंकि मैं खाती हूँ, ठीक है। कैल्शियम है इसके अंदर, हड्डियों का दर्द कम करता है। दूसरा ये कि मेरी शुगर अल्हम्दुलिल्लाह मेंटेन है इससे। मेंटेन तो वैसे मैं डाइट भी अच्छी लेती हूँ और बैलेंस लेती हूँ, लेकिन ये कि इसका एक बहुत बड़ा रोल है। एक और चीज, बॉडी से इन्फ्लेमेशन खत्म करता है, खास तौर पर वो लोग जिनको पीसीओएस के वजह से प्रॉब्लम होती है महीने वाले दिन, ठीक है ना। वो कहते हैं पीसीओएस है और लेकिन महीने वाले दिन प्रॉब्लम होती है कि पेन होती है, उनको स्वेलिंग होती है, हाँ। तो ये स्वेलिंग को कम करता है। अच्छा। अगर आप ये चीज फ्रेश देखें ना, घर में गमले में लाके लगा लें, अगर आप इसको खाएंगे डेली, तो सिर्फ ये तो प्रॉब्लम मैंने बताई है इंटरनल, ठीक है। एक्सटर्नल में इसके क्या क्या फायदे आएंगे? सबसे पहले आपके फेस के रिंकल को कम करेगा। दूसरा, आपके बालों की जो स्कैल्प जो ऊपर यूं उतरी नहीं पड़ी होती है स्कैल्प, आपने थोड़ा सा ब्रश किया और वो बाल यूं आ गए, काट के रखे हुए थे, ये उनको मजबूत करता है। और ये वाला जो आपको मैंने बता दिया है, ये पका दिया, ये जो जेल बनेगी इसके अंदर अलसी की जेल होगी, मेथरे की जेल होगी, साथ में इसके अंदर मैंने चाय की पत्ती, कोई भी चाय की पत्ती डाल दें, ठीक है। और थोड़ा सा 1 मुट्ठी भर कड़ी पत्ता आपने डाल दिया। तो ये कड़ी पत्ता और ये डालने से आप इसको रात को तकरीबन, इसका अच्छा मिनिमम टाइम जो है, मिनिमम टाइम है इसका तकरीबन 4 घंटे, मैक्सिमम आप 5 से 6 घंटे लगाएं। आप धोना शुरू कर दें, धो लें बालों को, और फिर आप देखेंगे कि आपके बालों में ना जान आ जाएगी। जो बालों की ऊपर से सरफेस उखड़ गई है ना, वो बैलेंस हो
जाएगी। वो ऐसे जैसे आप यूं करके बनाएंगे ना बालों को, एक ख्वाहिश है कि हमारे बालों में भी हाथ हम लगाएं तो बालों में जान हो, पता लगे ऐसे ना दुपट्टे की तरह ना उड़ रहे हो बाल, तो ये बालों में इस तरह जान आएगी। ऐसे ये बन गया। अब इसको हम करते हैं, हम ये दिखाते हैं इनको। ये देखिए ये थिक सी जेल बन गई है, सही हो गया, थिक जेल बन गई। हाँ ये मैं जल्दी में होती हूँ, ठीक है ना, इसलिए ये चीजें अनबैलेंस है। ये देखिए ये एक जेल बनेगी आपकी, ये थिक जेल बन गई है, ठीक है। अच्छा, इसको आपने स्टेन करके कर लें तो उसका जो जेल है वो आप निकाल के तो उसको एक चीज और बताऊंगी साथ में, अच्छा। ठीक है। ये स्टेन कर लिए, ये आपका एक टोनर बन गया होगा, ठीक है, ठीक है, ये टोनर बन गया आपका। अब बच गया है ये देखिए जेल नजर आ रही है ना, किस तरीके से ये थिक जेल है। ये जैसे जैसे ठंडी होगी थोड़ी थिक हो जाएगी, कंसिस्टेंसी उसकी वो बढ़ जाएगी। हाँ। अब आपको यही नजर आ रहा होगा, मैं इसके अंदर से यूं ही निकाल के दिखाती क्योंकि आप लोगों को नजर यूं ही आएगा। ये सारी चीजें आपको नजर आ रही हैं। इसके अंदर आपने थोड़ी सी दही डालनी है, तकरीबन कोई 5 से 6-7 चम्मच डाल लें, डाल के इसको ब्लेंड कर लें, ओके, ठीक है, खूब अच्छा सा सही है। ब्लेंड कर लिया। ब्लेंड करने के बाद आपने क्या करना है, इसको कपड़े से छान लें। अच्छा, कपड़े से छान लिया, इसकी जो ऊपर जो इसके पार्टिकल्स हैं वो उसमें रह जाएंगे। आप इसको एज ए हेयर मास्क लगाएं, ठीक है। हेयर मास्क के तौर पे आप लगाएंगे ना तो आपके बाल एक की जगह 2-2, 3-3, 4-4 उगेंगे। अच्छा, हाँ, हेयर ग्रोथ के लिए, हेयर ग्रोथ के लिए ये है, आपके बालों की सरफेस जो डैमेज शाइनिंग के लिए, बालों के लस्टर को बहाल करने के लिए, और ये बन जाएगा दही के साथ अगर आप इसको मिलाते हैं, बन जाएगा जो हेयर ग्रोथ के लिए अच्छा है। हेयर ग्रोथ के लिए है। हेयर ग्रोथ के लिए वैसे मेरे पास एक और टोटका भी, वो भी मैं फटाफट देने लगी, ये मैंने आपको बता दिया। ये बंद कर दूं या चाहिए हमें? नहीं, ये अब नहीं चाहिए, अब नहीं चाहिए, ठीक है, इसको बंद कर देते हैं। ओके, ठीक हो गया। अच्छा, अब हेयर ग्रोथ की बारी आ जाती है। हेयर ग्रोथ के लिए सिर्फ 2 चीजें हैं, सिर्फ 2 चीजें गारंटी है। अगर तो आप गंजे होके सर पे मालिश करेंगे, ठीक है, सर पे मालिश करते हैं उसकी और सर के अंदर उसको अंदर अच्छी तरीके से पेनिट्रेट कर लेते हैं, तो फिर तो शर्त है ना, एक की जगह 4 बाल, फिर तो शर्त ही आई है। अच्छा। ये मैं ऐसे नहीं करती, ठीक है। मेरे पास देखो बहुत सादा सादा से किचन से क्या कहते हैं नेचर से इन चीजों से टोटके होते हैं, लेकिन मैं टोटके वो लेके आती हूँ कि जिनका फायदा होता है, ठीक है। वैसे सुनने में, देखने में, पढ़ने में तो हजारों लाखों करोड़ों टोटके में इधर बैठ के पूरी किताब सुना दूं आप लोगों को, लेकिन जिसका फायदा हो, जो कारआमद हो, जिसका फायदा हो, ठीक हो गया, ठीक है। अभी अगला जो आने लगा है एक जादू है वो। अच्छा, हाँ, मैं आज खुद कह रही हूँ ठीक है, मैं जादू, वरना मैं इन बातों के खिलाफ हूँ, इस तरह के वर्ड ना लिखा करें, लेकिन ये हकीकत में जादू ही है, ये जादू ही है। लो इधर रखो इसको, इसके अंदर आप मेरी थोड़ी सी हेल्प करो। जी जी जरूर, फटाफट। मुझे सिर्फ ये होता है टाइम ना खत्म हो जाए, बातें ये है कि फिर आने का फायदा नहीं होता। पूरी रेमेडी जानी चाहिए ना आप लोगों ये देखिए, ये सिर्फ परसों का आया हुआ मेरे पास ना, ये बेरी तोड़ के रखी हुई थी मैंने, जो गोल बेर नहीं होते, बेरी के पत्ते, ठीक है, ये बेरी के पत्ते आप इसके अंदर डाल लें, तोड़ के डालें। अगली चीज मैं निकालती हूँ, 2 चीजें हैं, सिर्फ 2 चीजें और बिल्कुल मुफ्त। अच्छा, मैं ये वो चीजें लेके आती हूँ कि जो मेरी लाइफ में मैंने आजमाई हुई हैं और जो मैं अपनी प्रोडक्ट बनाती हूँ ना, इसलिए मैं दावा करती हूँ इतना चीख के, क्योंकि मेरे पास इनका सबूत है, ठीक है ना। हाँ, इसलिए अगली चीज है ये फ्रेश एलोवेरा। अच्छा, ठीक है, ये फ्रेश एलोवेरा, ये इतना सा मैं डेमो दूंगी क्योंकि दुख होगा ना मुझे, फिर जाया हो जाता है। ये इतना सा आपने करना क्या है, अगर जैसा मुनीबा की लेंथ है हाफ बैग तक, तो आपने पूरा का पूरा ये लेना है। ओके, ठीक है, ये तकरीबन आप गए 1 बालिश का टुकड़ा है, और इतना ये मोटा होना चाहिए, देखिए कम से कम 1-1.5 इंच मोटा पक्का हुआ एलोवेरा, और आपने मुट्ठी भर इसके पत्ते डाल देने, ठीक है। और ये हमने उस पे आजमाया है कि जिसके बाल थे ही नहीं, बाल सर के ऊपर रुआं था, सिर्फ रुआं था। ये देखिए, ये इधर से हमने उतार दिया इसको, ठीक हो गया। आज मेरा टेबल बिल्कुल ही सजा हुआ, लेकिन आप लोगों को टोट के बड़े काम के मिल रहे हैं आज, ठीक है। ये देखिए, ये इतना सा मुनीबा ये हमने कर लिया, ठीक है। इसमें से अच्छा, इसके अंदर पानी शानी कोई नहीं डालना, ठीक है, कोई पानी नहीं डालना आपने, वो एलोवेरा खुद ही पानी जो है ना वो छोड़ देना, ठीक है। ये ग्रीन वाला मैं डाल रही हूँ साथ में, कोई नहीं, ये निकल जाएगा एक साइड पे, ये डाल दिया। अच्छा, डालने के बाद आपने इसको ब्लेंड करना है, ब्लेंड करके एक बड़ी प्यारी सी ना पेस्ट बना लेनी है, ठीक है, ठीक हो गया। जेल सी बन जाएगी, जेल सी बन जाएगी, वो क्रीम सी बन जाएगी, ठीक हो गया। वो जेल बनेगी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, ये जो जेल होगी ना, इस जेल को, इसका भी टाइम, मिनिमम टाइम जो है इसका तकरीबन 5 घंटे हैं। अच्छा। मैक्सिमम इसका 8 घंटे हैं। जितना लगाएंगे आपका फायदा, ओके, जितना लगाएंगे आपका फायदा होगा। आपने बालों के अंदर से लगा के इसको कॉम कर लेनी है, कॉम करके आपको इवेंट भी अटेंड कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, क्योंकि कुदरती जेल है ये, ठीक हो। ये देखिए बन गई है, ये कुदरती जेल है। अच्छा, उसके जिसके बाल बिल्कुल रूट्स, मेरी अपनी खाला की बेटी है, ठीक है, जिसके बाल थे ना बिल्कुल घास फूस से, इसका क्या किया जाए, तो मैं डालती हूँ अपने ऑयल में ये चीज़ें, ठीक है ना। तो मैंने कहा आंटी आप सिर्फ ये लगा के देख लें,
वो सिर्फ ये लगाया और मैं कहती हूँ मैं उसको ला नहीं सकी क्योंकि दूर थी वो, से तो मैं ला के देखी थी, इतनी मोटी आपकी जो चोटी है ना, आप यकीन माने इतनी मोटी इतनी लंबी, जो जूड़ा है आपके सर से बड़ा बनेगा। क्या बात है, ये आप आजमा लेना इसको। ठीक है, उसमें सिर्फ आपको बेरी के पत्ते चाहिए और एलोवेरा जेल चाहिए, फ्रेश एलोवेरा जेल, फ्रेश एलोवेरा, सिर्फ बेरी के पत्ते और एलोवेरा, इसके अलावा कोई तीसरी चौथी पांचवी चीज नहीं है। ये ना ये निकलेगी तो देखेंगे ना, ये देखिए ये निकल गई है। इसको आपने परेशान नहीं होना, ये बेरी के पत्ते सर में लगने दो, ये लगा के आपने एज इट इज लगा के आपने सर में मालिश करनी है। मालिश करके ये बेरी के पत्ते जो होंगे ना ये ड्राई हो जाएंगे, क्योंकि जो इसकी सारी जेल होगी वो सारी आपके सर में जज्ब हो जाएगी, पेनिट्रेट हो जाएगी। जब ये अच्छे तरीके से आप देखेंगे कि सिर्फ बेरी के पत्ते रह गए, इस तरीके से थोड़े से ड्राई थे ना इसलिए थोड़ा सा रह गया, सिर्फ देखेंगे आप बेरी के पत्ते, क्योंकि ताजा दोनों चीजें होंगी, वो बिल्कुल एक लई टाइप बन जाएगा। जब आप देखेंगे कि बेरी के हाथ पे रख के दिखाऊं मैं आपको, ठीक है, ये देखिए इस तरीके से ये बनेगा। ये देखें ये जो जेल होगी सारी आपके बालों के अंदर पेनिट्रेट हो जाएगी आपकी इधर तक, ठीक है ना, सर से लेकर इधर तक हो जाएगी। जब ये बेरी के पत्ते सूख जाएंगे आप झाड़ के उतार देंगे, उतार के आप अपना बन बना लें, ठीक है। आप चाहे कोई इवेंट में चले जाएं, आप चाहे तो सो जाएं, कोई इशू नहीं है, ठीक है। रात को लगाएं, सुबह उठ के आप नहा लें, माइल्ड शैम्पू से, पैराबीन फ्री शैम्पू से धोएं। आपने करना ये है कि ये वाला जो है ये दोनों ये कॉम्बिनेशन बन गया, ठीक है। हफ्ते में 3 दिन ये करना है, 3 दिन ये करना है, एक दिन ऑल्टरनेट डेज पे कर ले। एक हफ्ते का ही रिजल्ट इंशाल्लाह आपके पास ही, मैं तो इधर शायद हूं ना, आपके पास कॉल आएगी कि हमें बहुत बहुत बेहद फायदा हुआ है। नहीं, जरूर आप लोग ये करिएगा और फिर हमें इसका फीडबैक भी जरूर दीजिएगा। तो आज हमने आपको बड़ी ही बहुत ही कारआमद चीजें बताई हैं। एक तो खांसी का इलाज हमने आपको बता दिया कि घर में सिरप बना लें और खांसी को दूर भगाएं, और दूसरा अगर आपके बालों का मसला चल रहा है तो ये 2 चीजें जो है ना आप जरूर करें। और फिर आप देखिएगा मैजिक है आप लोगों के लिए। टाइम खत्म हो चुका है, इसका क्या बताना? हाँ। चलो इसका फिर अगली दफा हम बताएंगे। अगली दफा ये वो है, याद रखना ठीक है। अगली दफा ये वो है कि ये इंशाल्लाह आपकी अगर उम्र है ना 60 साल, ये 20 साल कर देगा, ऐसा चेहरा जवान हो जाएगा। 2 चीजें सरप्राइज है। इट मींस कि हम आपा को जल्दी बुलाने वाले हैं। तो नहीं रहा जो है ना, नहीं आपा हमारे साथ मौजूद थी, नहीं आपा आप अब याद रखने कि आपने जल्दी आना है इंशाल्लाह। तो हमें इजाजत दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।